रात में सोते वक्त अगर कोई आपके पास खर्राटे मारे तो आपको अच्छा नहीं लगेगा। आखिर लोग खर्राटे क्यों मारते हैं? आप सोते वक्त खर्राटे तब मारते हैं जब एयर आपके एयरवे से फ्रीली फ्लो नहीं हो पाता, जब एयरवे नैरो या पार्शियली ब्लॉक हो जाता है। इस दौरान सांस लेने से अपर एयरवे वाइब्रेट करता है, जिसके वजह से खर्राटे सुनाई देते हैं। कभी कभी खर्राटे मारना नॉर्मल होता है, लेकिन आपको इनमें से कोई भी सिम्टम्स है तो डॉक्टर के पास जाना होगा, क्योंकि ये कोई डिजीज का साइन भी हो सकता है। इसी तरह से इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।